हरे कृष्ण श्रीमद्भगवद्गीता अध्याय आट, श्लोक श्लोकनो कविं पुराणम् अनुशासितारम् अणोरणीयां समनुस्मरेद्यः सर्वस्य धातारमचिन्त्यरूपम् आदित्यवर्णं तमसपरस्तात् परस्तात् अर्थात् मनुष्य को चाहिए कि परम पुरुष का ध्यान सर्वज्ञ पुरातन नियंता लघुतम से भी लघुतर प्रत्येक का पालन करता समस्त भौतिक बुद्धि से परे अचिंत्य तथा नित्य पुरुष के रूप में करे वह सूर्य की भांति तेजवान है और इस भौतिक प्रकृति से परे दिव्य रूप है